वो देखो डॉक्टर साहिबा कैसे खांस रहा है। रुको जरा, सब्र करो। देखा डॉक्टर साहिबा ऐसे खांसता रहता है दिन भर, इसकी खांसी का कोई इलाज बता दीजिए। अरे बहन तू टेंशन मत ले, आज इसको ऐसा इंजेक्शन दूंगी 7 पुश्तों तक नहीं खांस पाएगा ये। तुम इसका पैर पकड़ो। जब तुमको पता है कि खतरनाक खांसी हो रही है तो इसको बात के रखना चाहिए था ना। Fiore.